करती हूँ अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। ये देखिए जी, ये चने और माश की दाल। अब आप सोचे होंगे कि मैं इसका क्या करने वाली हूँ। तो पीठी वाले लड्डू का नाम तो आपने सुना ही होगा, ज़रूर बाज़ार में भी खाए होंगे। तो आज मैं आपको होममेड अच्छे और तरीके से बनाना सिखाऊंगी। 1 किलो मैंने 1 किलो चने की दाल ली है और 1 पाव माश की दाल लेके उसको मैंने 2 घंटे के लिए भिगो दिया था। अब मैं उसका पानी जो है उसको स्टेन कर लूँगी। अच्छी तरह से भीग गई है। आपने कम से कम 2 घंटे के लिए इसको भिगोना है। अब हम चॉपर में डाल के इसको अच्छी तरह से चॉप कर लेंगे ताकि ये बिल्कुल बारीक हो जाए। अगर आप ग्राइंडर में चाहें तो इसको ग्राइंडर में भी कर सकते हैं। मेरे पास चॉपर अवेलेबल था तो मैंने चॉपर में डाल के इसको अच्छी तरह से चॉप कर लिया। ये देखें जी, बिल्कुल बारीक दानेदार हो जाएगा ये। आपने इसको बड़े अच्छे तरीके से करना है। अब ये देखें, मैंने इसको एक परात में किसी खुले बर्तन में आप इसको जो चॉप किया होगा सारे मिक्सचर को चॉप करके तो एक बर्तन में निकाल लेंगे। कुछ इस तरह से ये आपको लगेगा। इसमें पानी अगर आप चाहें, अगर ज़रूरत रिक्वायर्ड हो कि नहीं हो रहा तो बिल्कुल माइनर सा डालेंगे ताकि ये ज़्यादा पतला ना हो जाए। बेकिंग पाउडर डालेंगे इसमें तकरीबन 1 टीस्पून। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर अवेलेबल नहीं है तो आप बेकिंग सोडा भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन बेकिंग सोडा आप ½ टीस्पून डालेंगे। और ज़ीरे का पाउडर हम इसमें ऐड करेंगे, टेस्ट के लिए ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे। तकरीबन 1 टेबलस्पून 1 किलो में आप ऐड कर लें तो। और नमक हस्बे ज़ायका। विदाउट नमक तो आप कोई भी चीज़ बना ही नहीं सकते, क्योंकि नमक से ही उस चीज़ का टेस्ट निकलना है। इसके ये 2-3 इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपने ऐड करने हैं। तो इसमें कोई और स्पेसिफिक इंग्रेडिएंट ऐड नहीं होता और ये झटपट बन के तैयार हो जाते हैं। अब हमने इसमें नमक ऐड कर दिया है हस्बे ज़ायका। तकरीबन 1 किलो में हम डालेंगे 2.5 टीस्पून जो है नमक ऐड होगा। ये मैं अपने टेस्ट के मुताबिक बता रही हूँ। कोई कम खाता है, कोई ज़्यादा खाता है, तो जितना आपको रिक्वायर्ड हो आप उसके मुताबिक उसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। और एक पैन में ऑयल ले लिया हमने, ये देखिए जी कढ़ाई में। और ऑयल जब थोड़ा सा गर्म होगा तो हम स्पून की मदद से इसमें ये ऐड करते जाएंगे मिक्सचर को। तो ये इस तरह एकदम अपनी ग्रिप पकड़ लेगा। ठंडे ऑयल में नहीं डालना, नहीं तो ये ग्रिप नहीं पकड़ेगा और ये खुल जाएंगे। अब मैं आपको इसकी चटनी बनाना सिखाऊंगी। इमली ले लिए 1 पाव, इसको नीम गर्म पानी में भिगो लिया। अब इसकी गुठलियाँ निकालनी है, ये देख लें। और अब मैं इसको एक ग्राइंडर में डाल के इसको अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद मैं इसको मीडियम फ्लेम पे चूल्हे पे पकाऊंगी। उसमें मैं ऐड करूंगी ये इमली के गूदे में हमने गुड़ भी ऐड करना है, तकरीबन 2 टेबलस्पून जितना, क्योंकि ये मीठी और खट्टी दोनों टेस्ट होता है इसकी चटनी में, तो हम गुड़ भी ऐड करेंगे। अब इसको ब्लेंड करने के बाद मैं चूल्हे पे पकाऊंगी और इसमें नमक, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड करके हम इसको पका के थोड़ा सा थिक कर लेंगे। और नमक हस्बे ज़ायका ऐड करेंगे। टाइम शॉर्ट होता है इसलिए मैं छोटे क्लिप्स आपको दिखाती हूँ ताकि जल्दी आपको वीडियो देखने का, क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाए तो कोई देखना भी पसंद नहीं करता, क्योंकि लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता। ये देखिए जी, चटनी मैं बना के तैयार कर रही हूँ। दूसरी तरफ मेरे लड्डू मैंने सारे फ्राई कर लिए और इसको मैंने एक ट्रे में निकाल लिया है। अब मैं आपको एक प्लेट बना के दिखाऊंगी। ये देखिए जी, मूलियाँ मैंने जो क्रश कर ली हैं, बिल्कुल बाज़ार जैसे चटपटे लजीज लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। अब आप भी खाएं और इंजॉय करें और दूसरों को भी दिखाएं रेसिपी, ताकि वो भी घर में बैठ के ये लड्डू बना सकें। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।